बारिश हो रही है। एक नन्हा और सुंदर बंदर सड़क के बीच बैठा है, भीग रहा है। वो बंदर के पास आकर पूछता है, तू यहाँ अकेला क्यों है? बंदर कांपते हुए कहता है, मैं रास्ता भटक गया हूँ, घर नहीं मिल रहा। कौवा सोचता है, फिर धीरे से मुस्कुराता है। कौवा कहता है, उड़ तो नहीं सकता, पर चलकर तुम्हें सुरक्षित जगह तक ले जा सकता हूँ। बंदर कौवे की पीठ पर चढ़ता है। बारिश में दोनों साथ चलने लगते हैं, धीरे धीरे। बंदर मुस्कुराता है। एक पेड़ के नीचे दोनों रुकते हैं। बारिश थोड़ी थमती है। बंदर कहता है, धन्यवाद, आप मेरे हीरो हो। कौवा कहता है,